ସତି ସକାଳ ଏକ ଫ୍ରେଶ୍ ଏପିସୋଡକୁ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ମୁଁ ନିବେଦିତା, ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ମୋ ସହଯୋଗୀ ମୁଁ କମଳାକାନ୍ତ। ତେବେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମେ ଆଜି କୋଉ କୋଉ ପ୍ରସଙ୍ଗ ନେଇଛନ୍ତି ଆମେ ବିସ୍ତୃତ ଭାବେ ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣାଇ ରଖିବାକୁ ଚାହିଁବୁ। କମଳାକାନ୍ତ, ଆମେ ଆଜି ଯୋଉ ଖବର ରହିଛି କମସେ କମ ଆମେ ଦର୍ଶକଙ୍କୁ ଜଣାଇବା, କ'ଣ ସବୁ ଖବର ରହିଛି? ଯଦି ଦେଖିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୁବାଇରୁ ଆକାଉଣ୍ଟରୁ ଟଙ୍କା ଆସିଥିଲା, ଡିଆର୍ଡିଓ ଯୋଉ ମାମଲା ରହିଛି ସେ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଏ ଖବରଟି ଧରିତ୍ରୀ ପ୍ରକାଶ କରିଛି। ସେଭଳି ପ୍ରଗତିବାଦୀ କହିଛି ଚାନ୍ଦିପୁର ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟ ଲାଗି ଦୁବାଇରୁ ଟଙ୍କା ଆସୁଥିଲା, ତ ଫୋକସ୍ରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୁବାଇ ରହିଛି। ସେହିପରି ଯଦି ଦେଖିବା ପ୍ରମେୟ ଖବର ପ୍ରକାଶ କରିଛି ବାଇଡେନ୍ ମୋଦି ଭେଟ୍ 24ରେ ଯାହା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦିଙ୍କ ଗସ୍ତ ରହିଛି ତାକୁ ନେଇ ମଧ୍ୟ ବିଭିନ୍ନ ଖବରକାଗଜ ପ୍ରଥମ ପୃଷ୍ଠାରେ ସ୍ଥାନ ଦେଇଛନ୍ତି। ସେହିପରି ବର୍ଷା କଥା ଯଦି କହିବା ଲଘୁଚାପ ପୁଣି ଆସୁଛି, 14 ଜିଲ୍ଲାକୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି ହୋଇଛି, ସେ କଥା ମଧ୍ୟ ପ୍ରଗତିବାଦୀ ନିଜ ଖବର ପ୍ରକାଶ କରିଛି। ସେ ଖବର ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ଆହୁରି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଖବର ରହିଛି, ସେ ଖବର ମଧ୍ୟ ଆମେ ଜଣାଇ ରଖିବାକୁ ଚାହିଁବୁ। ପ୍ରତିନିଧିମାନେ ମଧ୍ୟ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ିବେ, ଆଲୋଚନା କରିବେ। ଅଧାରୁ ଅଧିକ ଡ୍ରେନ୍ ମୁକୁଳା ପଡ଼ିଛି, ଭୁବନେଶ୍ୱର ଦୁର୍ଘଟଣା କଟକ ଲାଗି ଚେତାବନୀ। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଯେହେତୁ ଦୁର୍ଘଟଣା ଘଟିଛି, ଏବେ ବି ସେ ସ୍ଥାନ ସେମିତି ମୁକୁଳା ପଡ଼ିଛି। ଯେତେବେଳେ ଜ୍ୟୋତି ପ୍ରକାଶଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ହେଲା, ତଥାପି ପ୍ରଶାସନ ଚେତୁରି, ତଥାପି ବିଏମ୍ସି ଚେତୁରି ଏବଂ ପୁରା ରାଜ୍ୟବ୍ୟାପୀ ପ୍ରତିବାଦର ସ୍ୱର ଉଠୁଛି। ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ରାଜଧାନୀବାସୀ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛନ୍ତି, ନଗର ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ ମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରତାପ ଜେନାଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ କାଠଗଡ଼ାକୁ ଟଣା ଦେଇଛି ଏବଂ କୁଶ ପୁତଳିକା ମଧ୍ୟ ତାହା କରାଯାଇଛି। କାଳ ହୋଇଛି ନାଳ, ଅର୍ଥ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିପାରୁନି ବିଏମ୍ସି, ସମାନ ଖବର ବିଭିନ୍ନ ଖବରକାଗଜରେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି। ସର୍ବଭାରତୀୟ ଦଣ୍ଡହାର 68%, ଓଡ଼ିଶାରେ 11%। ରିପୋର୍ଟ କ'ଣ କହୁଛି, ଏନ୍ସିଆର୍ବି ରିପୋର୍ଟ କ'ଣ କହୁଛି, ସେ ବାବଦରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଏବଂ ଆଉ ଏକ ଖବର ରହିଛି, ପାଣିରେ ଶୋଇଗଲା ଧାନ ଏବଂ ଗଜା ହେଲାଣି ପାଚିଲା ଧାନ। ଏ ଖବର ଆସୁଛି ମଧ୍ୟ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ପ୍ରଥମେ ମରୁଡ଼ି ଆଶଙ୍କା ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ବର୍ତ୍ତମାନ ଚାଷୀଙ୍କ ଉପରେ ଦାଉ ସାଜିଛି। କେଉଁଠାରେ ଧାନ ନଷ୍ଟ ହୋଇଥିବାର ଚିତ୍ର ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି, କେଉଁଠି ପାଣି ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ବିଲରେ ପାଣି ମାଡ଼ି ରହିଛି। ଅବହେଳିତ ମାନପୁର ରେଳ ଓଭରବ୍ରିଜ୍ ଭୁଶୁଡ଼ି ଗଲାଣି, ପାଦଚଲା ରାସ୍ତା, ବତୀଖୁଣ୍ଟ ଥାଇ ମଧ୍ୟ ଜଳୁନି ଆଲୁଅ, ଏ ଖବର ମଧ୍ୟ ରହିଛି। ତେବେ ପ୍ରଥମ ଖବରରୁ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିବା, ପ୍ରଥମ ଖବର କ'ଣ ରହିଛି? ନିହାତି କମଳାକାନ୍ତ, ମୋ ସହଯୋଗୀ ଯାହା କହୁଥିଲେ, ଯେଉଁ ଖବର ପୁରା ଚର୍ଚ୍ଚାରେ ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଡିଆର୍ଡିଓ କଥା କେଉଁଭଳି ଭାବେ ହନି ଟ୍ରାପ୍ କଥା କୁହାଯାଉଥିଲା, ଏବଂ ଯେଉଁ ଖବର ଗତକାଲି ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଛି ଯେ ଦୁବାଇରୁ ହିଁ ଏହାକୁ ଇଏ କରା ତାକୁ ଟ୍ରାକ୍ କରାଯାଉଥିଲା, ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଟଙ୍କା ଆସୁଥିଲା, ଜଣେ ଯେଉଁ ପାଞ୍ଚ ଜଣଙ୍କୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଥିଲା ତାଙ୍କ ମୋବାଇଲ ଯେତେବେଳେ ଯାଞ୍ଚ କରାଗଲା, ଏମିତି କିଛି ସାଙ୍ଘାତିକ ସୂଚନା ଆସୁଛି ଯେ 38,000 ଟଙ୍କା 2 କିସ୍ତିରେ ଆସିଛି ଜଣଙ୍କର, ଜଣେ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କ ମୋବାଇଲରୁ ଏହିସବୁ ତଥ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି। ଆଉ କୁହାଯାଉଛି ଏଇ ଯେଉଁ ମହିଳାଙ୍କ ସହିତ ସେ କଥା ହେଉଥିଲେ, ସମ୍ପୃକ୍ତ ମହିଳା ୟୁକେର ଏକ ସିମ୍ ୟୁଜ୍ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ବାରମ୍ବାର ସେ ସିମ୍ ବଦଳାଇ ଫେସବୁକ୍ ମେସେଞ୍ଜର ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ମେସେଞ୍ଜରରେ ସେ ତାଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେଉଥିଲେ। ତେବେ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ମଧ୍ୟ ତଦନ୍ତ କରୁଛି, ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ତଦନ୍ତ କରାଯାଉଛି ଆଶା କରାଯାଉଛି ଯେ ଆହୁରି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ତଥ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବ। ଏବଂ ଯେଉଁ ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟ କଥା କୁହାଯାଉଛି, କେତେ ତଥ୍ୟ ଲିକ୍ ହେଇଛି ଏବଂ ଆଉ କ'ଣ ସବୁ ତଥ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି ତା ଉପରେ ନଜର ରହିବେ, ଏ ବାବଦରେ ବିସ୍ତୃତ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ବାଲେଶ୍ୱର ପ୍ରତିନିଧି ପ୍ରକାଶ ମହାନ୍ତି ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ାଇଛନ୍ତି। ପ୍ରକାଶ, ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ଡିଆର୍ଡିଓ ତଥ୍ୟ ଲିକ୍କୁ ନେଇ ପୁରା ଏନେଇ ରାଜ୍ୟବ୍ୟାପୀ ହୁଲୁସ୍ତୁଲ, ଏବଂ ସବୁଠୁ ଚିନ୍ତାଜନକ କଥା ହେଉଛି ଯେଉଁ 5 ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କୁ ଜେରା କରାଯାଉଛି ତା ମଧ୍ୟରେ କୁହାଯାଉଛି ଯେ ଜଣେ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ 2ଟି କିସ୍ତିରେ 38,000 ଟଙ୍କା ଆସୁଥିଲା। ଟ୍ରାପ୍ ପଛରେ ହନି କିଏ, ବର୍ତ୍ତମାନ ତାକୁ ଖୋଜା ଚାଲିଛି। କ'ଣ ଆଉ ସମ୍ଭାବନା ଦେଖାଦେଉଛି ଏ ଘଟଣାରେ ଯେ କିଏ ହେଇଥାଇ ପାରନ୍ତି ସମ୍ପୃକ୍ତ ମହିଳା, କେଉଁ ଦେଶ ସହିତ ଲିଙ୍କ୍ ରହିଥାଇପାରେ? ଦେଖନ୍ତୁ ନିବେଦିତା, ଯେଉଁ କଥା କୁହାଯାଉଛି ଯେକି ଡିଏଡିଓର ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟ ଲିକ୍ ଘଟଣା, ଯେଉଁ 5 ଜଣ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କୋର୍ଟ ଚାଲାଣ ପରେ ତାଙ୍କୁ ରିମାଣ୍ଡରେ ନିଆଯାଏ, ବର୍ତ୍ତମାନ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ସହ ଯଦି ଆମେ କହିବା ଏନ୍ଆଇଏର ସହଯୋଗ ମଧ୍ୟ ନିଆଯାଉଛି, ତା ସହିତ ବାୟୁସେନାର 3 ଜଣିଆ ଟିମ୍ ଗୋଟେ ମଧ୍ୟ ଏ ଘଟଣା ତଦନ୍ତ କରୁଛି। ସବୁଠୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି ଯେତେବେଳେ କୁହାଯାଉଥିଲା ଯେ ଯେଉଁ ହନି ଟ୍ରାପ୍ କଥା କି ଯେ ମହିଳାଙ୍କ ମାୟା ଜାଲରେ ପଡ଼ିକି ଇଏ 5 ଜଣ ବ୍ୟକ୍ତି ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟକୁ ଡିଆର୍ଡିଓର ସବୁ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ବା ବିଦେଶ ଏଜେଣ୍ଟକୁ ସେମାନେ ଦେଉଥିଲେ, ତ ଏହା ଗୋଟେ କଥା ହେଉଛି ଯେ କି ଏବଂ କାଲି ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଏଡିଜି କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ଏଡିଜି ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଯେ କି ଜଣକ ଆକାଉଣ୍ଟରୁ ଦୁବାଇରୁ ପଇସା ଆସୁଥିଲା ଏବଂ 2ଟି କିସ୍ତିରେ 38,000 ଟଙ୍କା ଆସିଛି, ଏବଂ ଏସବୁ କଥାକୁ ମଧ୍ୟ ଗୁରୁତ୍ୱର ସହ ନେଇକି କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ, ଏନ୍ଆଇଏ ଏବଂ ତା ସହିତ ଏୟାରଫୋର୍ସର ଯେଉଁ ଟିମ୍ ଅଛନ୍ତି, ଯେହେତୁ ଏର ଦେଶର ଆଭ୍ୟନ୍ତରୀଣ ସୁରକ୍ଷାର କଥା ଅଛି, ତ ଏ ନେଇକି ବହୁତ ଅନେକ ତଥ୍ୟ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ହାତରେ ଲାଗିଛି, କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ତଦନ୍ତ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆଗକୁ ଚାଲିଛି, ତ ଏ ନେଇକି ଆହୁରି ବହୁତ କିଛି ତଥ୍ୟ ରଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଯାହା ଗଣମାଧ୍ୟମ ହୁଅନ୍ତୁ ବା ସାଧାରଣ ଲୋକଙ୍କୁ ଏଗୁଡ଼ା ପ୍ରକାଶ କରାଯାଉନାହିଁ। ଆମେ ଯଦି କହିବା ଯେଉଁ ହନି ଟ୍ରାପ୍ କଥା କହୁଛୁ, ହନି କିଏ ଏବଂ ମନି କିଏ, ତା ସହିତ ସେ ଯେଉଁ ମହିଳା ଜଣକ ସେ କିଏ, ଯଦି ଆମେ କହିବା ସେ ଯେଉଁ ମହିଳା ଜଣକ ୟୁନାଇଟେଡ୍ କିଙ୍ଗଡମ୍ର ଏକ ସିମ୍ରୁ ବାରମ୍ବାର ସିମ୍ ବଦଳାଇକି ସେମାନେ ଏମାନଙ୍କ ସହିତ ପ୍ରଥମେ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ, ଫେସବୁକ୍ ମେସେଞ୍ଜର ଏବଂ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଭିଡ଼ିଓ କଲିଂ ଏବଂ ଚାଟିଂ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଏମାନଙ୍କୁ ତାଙ୍କ ପ୍ରେମ ଜାଲରେ ସେମାନଙ୍କୁ ଫସେଇଥିଲେ ଏବଂ ଫସେଇକି ଯେଉଁ ଡିଆର୍ଡିଓର ଯେଉଁ ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟ ଅର୍ଥାତ୍ ସେ ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟ କୁହାହେଉଛି, ସେ ଗୁପ୍ତ ତଥ୍ୟ କ'ଣ,
प्रकृत में जो एटिकार जो मिजाइल कथा कहतु बा रॉकेट कथा कहतु बा अन्यान्य जो अच्छी क्षेपणास्त्र सेगुड़िकार कथा कहतु को तथ्य प्रकृत से आदान प्रदान करते से दौले आ सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा ये जो महिला जनक बर्तमान जो आशंका करा जो सन्देह करा कि ये महिला जनक जो हनी ट्राप पांच जन को जे करता से महिला जनक हूँ तो आईएसआई पाकिस्तान एजेंट होते पारती कि बर्तमान पर्यटन कौन स्पष्ट ही ना तो ये नहीं कि जो अधिक तदन चलती सहित सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथ जिते बथ जनक एकाउंट को पैसा आसी कहुच्छी 3800 टाँग दुईट किस्ती है ता परवर्त समय ये जो पांच जन अभियुक्त सहित परिवार एवं सेमान को संस्पर्श से जो माने भी आसी तो सेमान को मोबाइल को मध्य समस्त क्राइम ब्रांच जबत करी एवं वर्तमान जहाँ कह जा फोरेंसिक लैब को पठाई जे कि यदि जो मैंने कौ कौ कथा कथाई थे कौन कौन सब गुप्त तथ्य से दौले एस कथा जो आसब तो फोरेंसिक लैब्रे सब तथ्य जना पड़े तो एक पूरा सहयोग करने बर्तमान एनआईए सहित क्राइम ब्रांच एवं जो एयरफोर्स वायुसेन जो तीन जनी टीम आने सब पचराउचरा कर सब गुरुत्वपूर्ण कथ जो कथ कहला जो हनी ट्रैप अर्थात माया जो महिला माया जल पड़ी एने सब गुप्त तथ्य सब बाहर राज्य को दौले सब गुरुत्वपूर्ण सचिन छेत्रा जो कथ कह सी एथर मुख्य अभियुक्त बोली जहाँ आशंका कराँ जो उत्तर प्रदेश सचिन छेत्रा घर उत्तर प्रदेश आपंथे उत्तर प्रदेश में या पूर्व बहु बड़ बड़ घटना है आईएसआई आड्डा स्थल गोटे प्रकार से उत्तर प्रदेश प्रदेश जे दुईटे किस्ती 38,000 टंका आसी बाकी अभियुक्त अर्थात जो पांच जन को गिरफ्त कर जेरा कर रिमांड अणा जा तेज प्रकृत में केवल जन सहित से कथा होते या पचर केवल जड़े ही महिला थे कहीं गोटे नंबर कह जदि से बारंबार नंबर बदल कथा होते कि यूके से एक सीम व्यवहार करुले अन्य चार अभियुक्त सेमती किसी तथ्य बर्तमान सुधा मिल पारी कि कहीं पांच जन हूँ मुख्य जो मैंने दीर्घ दिन धरी कारबार करते विलंब हो पचे जदि धरा पड़ी बड़ प्रश्न जो क्यों सब तथ्य लिक होती आउ चारिज किसी तथ्य सामना को आसूची कि निवेदिता देखते एडीजी क्राइम ब्रांच कल गोटे पर स्पष्ट करछंती जे कि जो जनक पाखर एकाउंट रु पैसा आसी तो से अकाउंट दुईट किस्त आ जो महिला जनक यूनाइटेड किंगडम सीम को बारंबार बदल कथे कि गोटे कथे जनक एकाउंट को पैसा आसी कि अन्य जो चारज अच्छा से अकाउंट को पैसा आसी कि क्राइम ब्रांच पूरा ग्राउंड जीरो पहुँची और सेमकर समस्त एकाउंट को सीज कर जो जो बैंक सहित ट्रांजाक्शन अच्छी बैंक एकाउंट अच्छी तो से सबको तदंत को आंतु बर्तमान पर्यटन गोटे स्पष्ट हो सारी कि जनक एकाउंट को दुईट पर्यायर आसी 38,000 टंका ता सहित जो भाई मुझे कहली जेहेतु देश में आभ्यंतरण सुरक्षार मामला अच्छी तो क्राइम ब्रांच हूँ एनआई हूँ बा जो वायुसेनार टीम हूँ एम कौन प्रकार कथा बाहर प्रकाश करने चाहते अर्थात जेहतु तदंतर बाधा सृष्टि पारे कि हुए तो जदि कहार नाम प्रकाश हो से अन्य कोनो समस्त लुचा दे पर जदि तथ्य किछि लीक हेतबो ये निहाति सांघातिक एवं जेमति आपण कहउथिले जे पूरा ग्राउंड जीरो को जाई क्राइम ब्रांच तदंत करछे एवं जदि आवश्यक पड़े एनआईए रो मध्य सहयोग निया जीवो जा विभिन्न खबर कागज रे मध्य खबर प्रकाश पाइछि बहुत बहुत धन्यवाद प्रकाश महांति आ मोबालेश्वर रिपोर्ट रे बाबद रे सविशेष आलोचना करथिले नाति निवेदिता परवर्ती खबर पर नजर पकाइबा अन्नदाता को नै कि एक खबर रहिछि पाटकुरारु आसुछि जमते कि समाज प्रकाश करिछि जे पानी रे सोई गजा हलाणी पाछिला धान चासी निरुपाय फोटो सहित समाज ए खबर प्रकाश करिछि जे किभली भाबरे लघुचाप वर्षा परे चाष नष्ट चिंतार पड़ जाती चाषी तेज चिंता आहरी बढ़ाई जे आगो को आ गोटे लघुचाप आसू तो सीधा सड़क जी आम केन्द्रापड़ा प्रतिनिधि प्रभात लेंका आम सहित जोड़ी होती प्रभात पाटकुरारु ए चित्र सामना को आसूरी जहाँ खबरकगज प्रकाश करा वर्तमान 50 परिवार एथेर क्षतिग्रस्त होती प्रशासन को जनई प्रशासन पक्षर कि निष्पत्ति निगला साहयपाई कि प्रस्तुति करा वर्तमान पर्यंत देखो कमलाकांत यही खबर आम प्रसारण करें तो जी कह पद्मपुर पंचायत पाटकुरा निर्वाचन मंडल पद्मपुर पंचायत जो रही पाट जमी से पाट जमी में पाचिला धान किए संपूर्ण बुड़ जा तेज चाषी मैंने जो बारंबार तहसिलदार को भेटुं विडीओ को भेटुं तेज यह परिप्रेक्षी कौन अधिकारी घटनास्थल में पहुँची पारि ना एजावत पहुँची पारे जदि कह घटना को चारिदिन बीती जा खबर आम प्रसारण करते तेज गोटे बास्तव चित्र कौन रोचे केन्द्रापड़ा जिलापा प्रतिक्रिया नहीं तेज
तेज कह केन्द्रापड़ा जिलापा अमृत रुद्राज कहते कृषि विभाग अधिकारी मैंने घटनास्थल को जी तेज कृषि कृषि विभाग अधिकारी मैंने के घटनास्थल को क्षतिपूरण के मिले एने गोटे प्रकार स्थित संगीन होगा जाऊँगी तेज जी कह से 500 एकर ऊर्ध जमी जो रही से जमी पूरा संपूर्ण बुड़ जाए पाचिला धान जो बिहली किसम धान हुए से धान टी संपूर्ण नष्ट जहाँफल चाषी आज हताश हो पड़ी और चिंतार जो कह हाथ उधारी और करज करके चाषीटी जिते निजर शस्य अमल करुँ पर पेट पोषणार कथा उठू से हीप्रेक्षी एटी अधिकारी मैंने घटनास्थल पहुंचते कि चाषी मान संवेदना जनवर कौन पाखे मत समय ना चाषी मैंने आज अधिकारी चाषी को देखा करने समय ना कि हाथ में मध्य कम समय रही कारण आगे आउ गोटे लघुचाप वर्षा आसुच्छे तो चाषी मैंने आकुल निवेदन कर जो क्षति क्षतिग्रस्त होती जो तर जिते परिमाण क्षति हो तार शीघ्र आकलन करा सहायता मिलू कारण गोटेपटे करज रहा आग को लघुचाप जेहतु आसूरी चिंता बढ़ी जाती तो यार भितर प्रशासन बाबू मैंने निहाती भाव में चाषी दुख बुझा कथा और आगुआ जमती कि पहुँची पार सहायता से नहीं कौन वर्तमान प्रस्तुति करवा दरकार जिला प्रशासन देखो कमलाकांत जदि कह से जो स्थिति रही स्थिति बर्तमान संगीन हो जाए कारण चाषी हसिले दुनिया आस जो कह सब समय चाषी मान समस्या जो राज्य सरकार हूँ केन्द्र सरकार जो कहते हैं जिला प्रशासन हूँ कि जो रही तहसिल प्रशासन कौन सी अधिकारी मैंने जापार ना कि क्षतिपूरण दवा तो दूर कथा कि पहुँची पार ना समबेदना जन पार ना तेज से जो 50 पर जो चाष कर निजर पेट पटना करती तेज प्रतिदिन वर्षा रोचे तमाम वर्षा रोचे से पा निष्कासन हो पार नहीं ये दीर्घ दिन समस्या बर्तमान जो चलित बर्ष जहाँ स्थिति था एमती अनेक दिन समस्या रही कारण ये पाइका नदी में और लुणा करांडिया नदी जो बन्या जल आसी सीधा सड़क पशि पाठ जमी पाच जमी संपूर्ण धोई जाइए कहते प्रभात आपण भी ग्राउंड रू देखिथे आप पूर्व एने खबर प्रसारण करते तो सेठार ग्रामवासी मैंने कौन कहते जो चाषी मैंने रही जेहतु ग्राउंड जीरो को जाते पूरा स्थित परखे तो सेठार चाषी मैंने कौन कहते बर्तमान सेठाकर जी अच्छा सरपंच अच्छा समिति सभ्य अच्छा सी शासक दल समर्थित सी आमको देखते कि सी समस्या नहीं सी बारंबार से अंचल जो विधायिका अच्छा सावित्री अग्रवाल को सी अवगत कराई तो अन्य पक्ष जिलापाल अवगत कराई तहसीलदार को अवगत कराई तेज ये जो स्थित को नहीं कौन सी अधिकारी हूँ कि विधायिका ग्रस्त करना कारण बना विपन्न को विधायिका भेटा को समय नाई अन्य पक्ष जो तहसीलदार अच्छा बलिया योजना को लेकिन बर्तमान जो आलोचना करलिया योजना कार्यक्रम से कार्यक्रम आम क्वेश्चन करूँ चाषी मान समस्या को नहीं सी सीधा साल कही तदंत करदंत समस्या भोगुंत आपण देखिथे पूर्वर मरुड़ी को नहीं चिंतार थे चाषी परवर्ती समय लगाण वर्षा एवं भी अनेक अंचल एमती रही केवल केन्द्रापड़ा आप देखे नहीं तमाम जिले में समस्या चाषी भोगुंत लगाण वर्षा पा घेर रही चाष जमी जल निष्कासन हो पारे गोटे पटे पा को जल मिली पार ना जो मरुड़ स्थिति एवं जो स्थिति देखाई चाष नष्ट जो चाषी टे धार करज करमती सुझीब चाषी चिंतार पड़ते तेणु जो कृषि विभाग अधिकारी दायित्व या जे ग्राउंड जीरो को जातु हेल्ले प्रतिनिधि हिसाब से आपंट कि कम से कम कृषि विभाग अधिकारी दायित्व रही है लोकों निकट को जाए कौन क्षयति हो तार आकलन करने दरकार और चाषी को सहायता जोगा देवार आवश्यकता रही है जेहेतु चाष बचिले देश आग को बढ़ो और अन्नदाता बहुत बहुत धन्यवाद प्रभात लेंका केन्द्रापड़ा प्रतिनिधि बाबद आलोचना करते परवर्त खबर कमलाकांत जहाँ रही परवर्त खबर को बाइडेन मोदी भेट 24 में कहुच्छे जिते बड़े मोदी और बाइडेन मध्य भेटघाट हो जिते बड़े कथबार्ता हे निहांती भारत आमेरिका मध्य संपर्क मजबूत हो आसंता काली अर्थात आज जहाँ खबरकगज खबर प्रकाश पाई 26 तारीख पर्यंत 5 दिनिया अमेरिका गस्त जी प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी वैदेशिक सचिव हर्षवर्धन सिंगला आज गत काली सूचना देते से कहते मोदी 22 तारीख में वाशिंगटन डीसी में पहुंचे परवर्त दिन अर्थात 23 तारीख में से अमेरिकार कंपानी सीईओ मान भेटे यापर से अमेरिका उपराष्ट्रपति कमला हारिस अस्ट्रेलिया प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापान प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा को भेटी आलोचना करेंगे और आसंता 24 तारीख में अमेरिका राष्ट्रपति जी रही जो बाइडेन द्वारा ह्वाइट हाउस आयोजित
क्वाड सम्मेलन में जोगदेवे तेणु कमलाकांत आप जानते अनेक बार मोदी सब चेष्टा करती जो मैंने रही वैदेशिक राष्ट्रमंत्री से सहित केमती गोटे भल संपर्क स्थापन करेस सहित गोटे भल संपर्क रमी साहयोग जार भी असुविधा पड़े आम अगदेश सामने आमको साब गोटे सठिक संपर्क अर्थात उचित संपर्क स्थापन मोदी सब चिंता करते विभिन्न देश गस्त जाती विशेषकर आमेरिका आप जानते आमेरिका सहित जो कथा पूर्व जे थे तत्कालीन राष्ट्रपति जे थे सहित जानते हैं भल संपर्क रही है और परवर्त समय जो बाइडेन जे नुआक दायित्व नहीं सहित जो मोदी कथा कहुच्छे गोटे संपर्क सुदृढ़ हो पार कमलाकांत निहाती भाव में गगन विश्वाल आम सहित आम दिल्ली प्रतिनिधि जोड़ गगन सारा विश्वर नजर वर्तमान रही थ प्रधानमंत्री मोदी गस्त को लेकिन कहीं गोटेपटे तालिबान कथा आतंकवाद कथा आठुसी महामारी समय किभली भारत आगक जीव एवं विश्वर अन्य देश सहित किभली सहभागित भारत आगक जीव से नहीं सब बड़ कथा भारत आमेरिका संपर्क आउ एक पाद आगे आशा रखा देखो कमलाकांत निश्चित भाव ऑस्ट्रेलिया जापान अमेरिका और भारत ये जो चारोटी देश रही क्वाडा शिखर सम्मेलन जितने एकजुट हे निश्चित भाव आंतर्जातिक प्रसंग हिसाब से तालिबान प्रसंग निश्चित भाव भारत सरकार उठेबे और कोविड महामारी को लेकिन जो भी भाव बर्तमान देखिए भारतीय सरकार जो पॉलिसी रे चेंजेस आनी विदेश को खास कर जो अनुन्नत राष्ट्र रही वैक्सीन जोगे देवा तेज निश्चित भाव ये दुईट प्रसंग में भारत सरकार से दृष्टि आकर्षण करेंगे और सारा विश्व किभली भाव डील करिबा उचित एवं जेहेतु कोविड वर्तमान अनेक राष्ट्र रे कमुची किंतु एबे भी स्थिति आमे कहि परबा केतेक राष्ट्र रे अमेरिका मध्ये भारत मध्ये एबे भी स्थिति सटीक भाबरे उतरी जाय नाही काही भारत रे मध्ये 3 लाख रु अधिक जदि कहिबे पेशेंट वर्तमान मध्ये एक्टिव बोर्ड अछि ते निश्चित भाबे विशेषज्ञ माने मध्ये मत रखुचंती जे बाइडेन एवं मोदी प्रथम थर पई जेहेतु आलोचना करिवे सामना सामने एबे ते निश्चित भाबे गोटे रास्ता बाहर गोटे रास्ता मिल उभय लीडर पाखे दक्षता रही सारा विश्व को लीड कर निश्चित भाव तालिबान को किभली भाव हैंडल कर भारत कौन एजेंडा आगामी दिन रही निश्चित भाव ता गोटे स्पष्टता आसी पारे बाइडेन और मोदी आलोचना नहीं गगन आउ गोटे प्रसंग रही जो चीन साम्राज्यवादी नीति कथा कहतु बा पाकिस्तान कथा ये दुईट प्रसंग प्रधानमंत्री उठे पारती देखो कमला निश्चित भाव प्रसंग जी आप देखते लंबा तालिका तो रही कि मो भाई हूं तालिबान एवं कोविड ये दुईट प्रसंग को प्रधानमंत्री प्रासंगिकता दे पारती कहीं बर्तमान देखिए सारा भारत विश्व पाई बर्तमान गोटे टेररिस्ट आटाक गोटे बर्तमान मूल समस्या है कि उपजी इंटर बॉर्डर टेररिज्म कथा कहतु आंटीनेशनल टेररिज्म कथा कहतु बर्तमान सब विश्व सब देश नागरिकों पर सुरक्षा ही प्राथमिकता भारत सरकार पूर्व जातिसंघ सम्मेलन कथा कहतु विभिन्न फोरम रे जिते भी सुजोग आसी भारत सरकार प्रसंग को प्राथमिकता देते तेज निश्चित भाव मिलित राष्ट्रसंघ असेंबली को प्रधानमंत्री उद्बोधन देवे तो से प्रधानमंत्री प्रसंग को उठे पारती तेज निश्चित भाव जेहेतु पूर्व वर्चुअल बैठक होता है 2019 देखिए कोविड पूर्व हाउडी मोदी कार्यक्रम में प्रधानमंत्री या जी कह प्रथम गस्त रही कोविड द्वितीय लहर पर निश्चित भाव प्रधानमंत्री गस्त अनेक गुरुत्व बहन करो प्रसंग में बायलेटरल आलोचना हो प्रसंग प्रधानमंत्री गुरुत्व दूसरी अमेरिकार कौन या प्रति रही मेसेज रही निश्चित भाव समस्त भारतवासी नजर रही कमलाकांत निहाती गगन समस्त केवल भारत नुहे सारा विश्वर नजर वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी को आमेरिका गस्त पर रही बहुत बहुत धन्यवाद एथिले आम दिल्ली प्रतिनिधि गगन विश्वाल अधिक आलोचना करते तेज सते सकाल आगू अनेक खबर रही आलोचना करवा अतिथि जोड़ी हे तेज वर्तमान समय गोटे छोट ब्रेक र ब्रेक पर सत्य सकाल को स्वागत तेज कमलाकांत जो खबर रही है से खबर विषय आलोचना करवा सर्वभारतीय दंडहार 69% ओडिशा 11% खबर आसुचे जाके चिंताजनक विजिलेंस हो कि क्राइमब्रांच अपराधी को धरिया बेले जो प्रचार होता है अदालत में निर्दोष खसी बेले कहीं राज्य सरकार तदंतकारी संस्था पुलिस क्राइमब्रांच कि विजिलेंस दक्षता को प्रश्न करती ना एबे नेशनल क्राइम रिपोर्ट ब्यूरो बा एनसीआरपी सद्यतम रिपोर्ट स्पष्ट कर देछि जे ओडिसा रे अपराध बढ़ुवा बेले दंडहार एते स्वल्प जे राज्य रे तदंत धारा को नहीं चिंतित होबार जथेष्ट कारण रही जदि केवल राज्यगुड़िकर हिसाब निया जाए सर्वभारतीय दंडहार रही 54.4
68% प्राय रही निवेदिता तेज आम सहित सीधा साल जोड़े प्रतिनिधि भुवनेश्वर आ कि समय आम सहित आम भुवनेश्वर प्रतिनिधि स्वप्नांजलि जोड़ी हे अधिक आलोचना करवा तबे जहाँ निर्भय खबर प्रकाश कर एनसीआरबी रिपोर्ट को लेकिन जदि आम देखा एनसीआरबी रिपोर्ट ही गोटे पर गोटे खुलासा करुच्छे राज्य में आईन श्रृंखला स्थित नहीं तेज सीधा साल स्वप्नांजलि पाखु जावा स्वप्नांजलि जहाँ निर्भय खबर कागज प्रकाश कर सर्वभारतीय स्तर जदि देखा दंडहार प्राय 69% रही किंतु ओडिशा रे मात्र 11%। आपण भी जानिथिबे जे एनसीआरबी रे जो रिपोर्ट रही महिला मानकु नेकी किभळी भाबरे राज्य रे असुरक्षित रहिछन्ति एवं एई जो न्यूजटी रही दंडहार जेहेतु कम रही अपराधिक मनरे टिके भय कम रहुछि जे तांकु दंड मिलुनि तो सेमाने खुलमखुला बुलुछन्ति ओडिशा रे एटा गोटे निहाती भाबरे एनसीआरबी रे रिपोर्ट गोटे चिंताजनक स्थिति देखाउछि राज्य रे आईन श्रृंखला परिस्थिति को नेकी स्वप्ना निहाति भावर कमलाकांत राज्यर आईन श्रृंखला प्रथम तो विपर्यस्त हो पड़ी जो वर्तमान एनसीआरबी रिपोर्ट देती आश्चर्यचकित करपराधी मानू बेसी बेसी दंड न देकी ये जो अपराधी मानू आहरी उत्साह करुच्ची ये जो दंड विधान गोटे प्रकार कहींपर कहीं जो राज्य दंड विधान जिते कम से राज्य अपराधी मानकर से अधिक प्रभाव रही है बोली कहुए बर्तमान एनसीआरबी रिपोर्ट जहाँ देखा केन्द्रशासित अंचल मानक पखापाखि 69% दंडहार रही बेले ओडिशार कथा जदि कहबा ताले वर्तमान 11.2% रही अर्थात ये ओडिशा रे सबुठ कम दंड प्रतिशत रही जहाँ फल ओडिशा रे जो अपराधी माने रही जो डकायती माने रही बेसी बेसी प्रभावशाली हबारे ये गोटे आम उदाहरण कहींपर एवं जब देखा 2020 मसीहा सुधा वर्तमान अपराधी मानक संख्या जो 500,000 ऊर्ध रही कौटि ना कौटि वर्तमान पर्यंत विचाराधीन अवस्था अच्छा जदि दंड विधान पूरा प्रक्रिया को ताले आमे देखुचे ताले जो रिपोर्ट दौची जो रिपोर्ट एनसीआरबी दौची एवं ता सहित कोठ ना कोठि ओडिशा रो जो रिपोर्ट तालमेल खाउनी एवं आ गोटे बड़ गुरुत्वपूर्ण प्रसंग होउची जे जो ओडिशा राज्य सरकार कर जो तदंतकारी विभाग रही जो तदंतकारी संस्था रही हुए तो सठिक भाव में ठोस प्रमाणपत्र सुप्रीम कोर्ट को हाईकोर्ट को दे पार ना जहाँ फल कि जो सुप्रीम कोर्ट रही हाईकोर्ट रो विचाराधीन अधिकारी माने रही संतुष्ट जहाँफल कि अधिक रु अधिक कैदी वर्तमान विचाराधीन अवस्था थी बेले अधिक रु अधिक कैदी वर्तमान दंड मुक्त हिसाब से बाहर बुलुंत तेणु यह कोट ना कोटी ओडिशार जो दंड विधान प्रसंग को सामना को आणुचार जो मैंने अपराधी अच्छा से कोट ना कोटी ये प्रभाव शक्तिशाली लगी चिंताजनक बहुत बहुत धन्यवाद समस्त सूचना पाए जमीक निवेदिता आम आलोचना करते दंडहार निहाती भाव में कम रही सेपरी जो देखा निर्जात महिला निर्यातना दुष्कर्म मामला एथेर ओडिशा आगे रही जहाँकि राज्य आईन श्रृंखला किभली रही है प्रसंग कमलाकांत विधानसभा उठी राज्य सरकार को विरोधी घेरी शासक दल को विरोधी घेरी तथापि कौन प्रभाव पड़ूनी आप जानते धीरे धीरे राज्य आईन श्रृंखला परिस्थिति विपर्यस्त हो जाए दुष्कर्म कथा कहतु एवं हत्या राहजनी डकायती सबुतिर ओडिशा स्थान बेस आगे रही है ये निहाती सरकार गोटे बड़ धक्का हीपे शक्त धक्का हीपे शक्त चापुड़ा हीपे तेणु समय था सरकार को यह बाबद चिंता करार आवश्यकता रही है परवर्त खबर को कमलाकांत आसवा 14 जिला को येलो वार्निंग पश्चिमबंग और यार पखापाखी अंचल एक घूर्णिबल सृष्टि कहीं आपड़ जानते पूर्व वर्षा प्रभाव में लघुचाप वर्षा आरंभ हो सारी और आग को लघुचाप वर्षार संभावना देखा लघुचाप दाना बांधुच यह समुद्र पतन ठार 5.8 किलोमीटर उपर रही बेले लघुचाप रूप ने संभावना रही ये हूँ गत कालीर तथ्य जहाँ खबर कागज खबर प्रकाश पाई 5.8 किलोमीटर उपर रही बेले लघुचाप रूप ने संभावना रही अपरपक्ष उत्तर पश्चिम बंगोपसगर आसंता 25 तारीख बेलू आउ एक घूर्णिबल सृष्टि 26 तारीख में यह लघुचापे परिणत हो संभावना रही भारतीय पाणीपाग विभाग पक्ष पूर्वानुमान जदि यह लघुचापे परिणत हुए तेज 26 तारीख उपकूल ओडिशा समेत राज्य विभिन्न अंचल में प्रबल वर्षा बोली पाणीपाग विभाग सूचना देछि गोटे खबर रही जहाँ समाज प्रकाश कर कलिंगनगर शिल्पांचल को लेकिन रही जो अवहेलित मानपुर रेल ओभरब्रिज आप देखिपार फोटो सहित कैप्शन देखिए समाज यही खबर को प्रकाश कर भुसुड़ी गलानी पादचला रास्ता बत्ती खुंट थ भी जलुनी आलु एभली एक खबर 70 कोटी 74 लाख टंका खर्च होता है
आठ वर्ष लगला निर्माण होगापी कितु बर्तमान स्थिति आपण मैंने देखिपे जो पादचला रास्ता नहीं विद्युत खुंट रही किंतु सेठे आलुओ जलुनि यह एक खबर आसूरी कलिंगनगर शिल्पांचल समाज यह प्रकाश कर देखा प्राय तीन वर्ष तलू एसबू अचल हो पड़ी जुलाई 2019 कई दुर्बृत्त सब लाइट पोस्ट गुड़िकार सोलर लाइट बैटरी गुड़ी नहीं जाता कि बर्तमान पर्यंत भी देखू ना सी धरा पड़ा अपराधी जी थी ना बर्तमान सेठे आलुओ जलुच्छे आदचला रास्ता किभली भाव में आपण मैंने देखिपे किए पाद चलिक रास्ता जीव प्रशासन प्रशासनिक अधिकारी बाबू मैंने जो रही से रास्ता दे जाए हूँ तो आखिर बोध हुए यहाँ लुचि जाइए कि साधारण जनता यहाँ जल जल भाव में देखिपार बारंबार दाबी हो सुधार निहांती कमलाकांत कलिंगनगर शिल्पांचल प्रवेश पथ थिबा रेलवे ओवरब्रिज अवहेलित पड़ी अर्थात ये एक शिल्पांचल किंतु कम से कम ये चित्र जितेबले राज्यव्यापी चित्र सामना को आसुची जे पादचला रास्ता ठीक ना कौटे आलुओ ना एवं विशेषकर रास्ता जोठार के प्रतिदिन अनेक लोक जातायात करुवे कम से कम अंधार हेले चोरी डकायत यह सब बढ़ी पाए तेणु ए प्रति कहीं सरकार सचेतन रहना कम से कम स्थानीय प्रशासन बाबद अवगत रहा दरकार तेरे आगो को मध्य किसी खबर विषय में आलोचना करबा हेडलाइंस मध्य पढ़ा अतिथि मध्य जोड़े आलोचना करबा किंतु समय आउ एक ब्रेक ब्रेक पर सतीश सकाल को स्वागत कमलाकांत विभिन्न प्रसंग में आम आलोचना करते आम सहित अतिथि अच्छा किंतु एवं मुझक परिचय करेबी परवर्त समय अतिथि परिचय कर आज जड़े प्रसिद्ध अतिथि अच्छा बेस परिचित से सहित आपदासक कथा पारे सीधासक देखा पारे से गीत गाई शुणे अपेक्षा करूँ कि हेडलैंस देखने बालेश्वर में विपद संकेत उपर जलका सेपटे बंद है हीराकुद आउ दुईट गेज आगामी 12 घंटा मध्य राज्य अनेक स्थान में प्रबल वर्षा चेतावनी किसी जिले में वज्रपात नहीं आलर्ट आजठारु प्रधानमंत्री चारिदिने अमेरिका गस्त प्रथम थर पर मोदी बाइडेन भेटघाट मुख्य प्रसंग होपे अफगानिस्तान और विश्व आतंकवाद स्थिति उभय नेता सारा दुनिया नजर अंपटे मिलित जातिसंघ महासभा विश्व को संबोधन करेंगे मोदी कलाहांडी विश्वनाथपुर थाना कुट्रुगुड़ा गांव में अघटन पोखरी में बुड़ी चलीगला दुई शिशु जीवन बांडिया क्षेत्र में खेलुवा समय पोखरी में बुड़ी मृत्यु होता सूचना घटना को नहीं स्थानीय अंचल शोकर लहरी तृतीय लहर आशंका भितर आसला भल खबर कमुचे संक्रमण देश में कमिला भाइरस आर भैल्यू सेप्टेम्बर मध्य सुधा आर भैल्यू एक रु कम विदेश आसुची ओडिया श्रमिकों मृतदेह आज भुवनेश्वर पहुंचा प्रदीप पाहनों मर शरीर ओमान राजधानी मस्कट में गाड़ी दुर्घटन होता मृत्यु प्रदीप शव घर लोकों पाखे पहुंचाई को बाहरीन प्रवासी ओडिया समाज प्रयास एवं पशु मनीष निविड़ संपर्क उदाहरण कुकुर मृत्यु परे कले अंत्येष्टिक्रिया मुंडन हो झरइले लुह फटो छापी धूप पुष्पमाल्य अर्पण कले कुकुर चंपीर मन और आत्मा को भद्रक चरंबा बजार व्यवसायी सम्मान कमलाकांत आज सतेज सका सबुदिन भाई आम सहित जड़े अतिथि अच्छा अतिथि किए खूब शीघ्र आम सहित आपचय कराइबु कि विषय टी आलोचना करवा आज जो अतिथि अच्छा कंठशिल्पी रूपाली पाणिग्राही विधिवत भाव कौन संगीत शिक्षा से ग्रहण करना आज संगीत जगत में से बेस परिचित संगीत पर इंजीनियरी चाकरी से छाड़ी कहे कहार भी इच्छा ना रूपाली जिद पर बापा गीत गायक अनुमति देते बापा तत्वावधान में अनेक कभर संग से गई मरीचिका और रांचना राखी बांधिले मो रखिब मान तेरी निगाहें भली म्यूजिक वीडियो रे अभिनय मध्य करिसंती आ जन्मामु सरग शशि जहाँकी बेस परिचित गीत एवं जहाँ कि बेस लोकप्रियता मध्य हासिल करिछि से गीत गाई से निजर स्वतंत्र परिचय सृष्टि करि पारिसंती तबे
तबे कमलाकांत पिला बेलु संगीत परिवेश रे से बडी छंती परिवेश प्रभाव रे बोथे मो देहरे संगीत रे बासना किछ रहिछ बोली मध्ये से एकथा कहिछंती रूपाली निजे ही एकथा कहिछंती एवं बापा कंठशिल्पी मा तांकर जने कला प्रेमी केवल पाठ रे ही मन देबा को पडुथला डिप्लोमा परे इंडोर रे से जॉब करुथले एवं परे संबलपुर रे इंजीनियरिंग मध्ये करिछंती थरे छुट्टी रे घर को आसीथिला बेले इच्छा करते गीत गाइबापी केजाणी दृढ़ विश्वास जो से आज ए जगार पहुँची पार्टी तेरे आम सहित रूपाली चोड़ी सालेडी रूपाली सहित आलोचना करवा रूपाली सत्य सका आपण को स्वागत एवं केमती अच्छा निहाती जमती निवेदिता आम आम सहित आज कंठशिल्पी रूपाली पाणिग्राह रही कहानी निहाती भाव में टी निरा रही कारण इंजीनियरिंग करिछंती चाकरी भी करुथिले ताकु छाड़िले जो गीत गाइबा प्रति जो तांकर भल पाइबा थिला सेथिपई से चाकरी मध्य छाड़ी देथिले कारण आज समय जितेबले चाकरी गोटे बड़ कष्ट बहुत पिलांकु कष्ट होछि किंतु से चाकरी करथिले किंतु गीत गाइबा प्रति जो तांकर भल पाइबा थिला जोटा कि तांकर मन डाकुथिला गीत गाइबा पई सेथिपई से चाकरी ভালো চাকরি মধ্যে হাতে গটে কথা হচ্ছে গীত ওটা এমতি কলা যে কোন সে কলা কথা আপনারা দেখন্তু যদি ইচ্ছা রথিবা জড়ে আগকু যাই পারিবনি আর বিশেষ করে সেতিকে ডেডিকেশন দরকার সেতিকে একাগ্রতা দরকার জড়ে একো সাধন করিবা অর্থাৎ সংগীত সাধন করিবা এতে সহজ নহে আর যদি আপনকৰ ইচ্ছা রহুচি আপন পাঠ পড়ন্তু চাকরি করন্তু কিছু বি করন্তু তবে আপন এতে আগকু যাই পারিবে যা রূপালীঙ্ক ক্ষেত্রে দেখিবাকু মিলছি ইঞ্জিনিয়ারিং করথিলে চাকরি করথিলে ঘর লোকঙ্ক ইচ্ছা নথিলা তথাপি সে গীত বাপাঙ্কু বেশ প্রেসর দেইতিলে সে এবং বাপাঙ্কু অনেক রিকোয়েস্ট পরে সে গীত গাইয়া পাই সুযোগ পাইতিলে অনেক কভার সং মধ্য গাইছন্তি এবং বিশেষ করে যদি আপন কমলাকান্ত দেখিবে আ জন্মভাম সরক্ষ সে গীত সে মধ্য গাইছন্তি আর যাকি তাঙ্কু গোটে স্বতন্ত্র পরিচয় দেইছি ছোট পিলাঙ্কু বেশ সে গীত পছন্দ আসে এবং যেতবেলে ছুঁয়াঙ্কু শোয়াকু পড়ে গীত মধ্য মা মানে গাই শুনাতে এবং সে গীত মধ্য সে গাইছন্তি যাকি তাঙ্কু বেশ পরিচিত দেইছি এবং আপনার যদি দেখুন কমলাকান্ত সে ইঞ্জিনিয়ারিং চাকরি মধ্যে ছাড়ছেন সঙ্গীত পাই ইয়ে কোনসি কম কথা নয় সেটিকে গডস থিবা দরকার তোমার ভিতরে জনে ইঞ্জিনিয়ারিং ভাই চাকরি ছাড়া পাঠ পড়িলে ইঞ্জিনিয়ারিং সে করে চাকরি করে পারে আগক আহরি বড় পারে অনেক টঙ্কা সে উপার্জন করে পারে কিন্তু সঙ্গীত তাঁকর এত নিশা লা পরিবার সত বারণ সত্ত্বে সে জগতের পাদ থাপিলে এবং পরিচয় মধ্যে লাভ করছেন যদি আপনার দেখবে বিভিন্ন কভর সং সে গাইছেন তা মধ্যে মরিচিকা কথা কুহতু রাঞ্ছনা কথা কুহতু রাখি বাঁধিলি মো রখিব মান তেরি নিঘায় ভাই মিউজিক ভিডিওর মধ্যে সে অভিনয় করছেন মিউজিক ভিডিওরে সে অভিনয় করছেন ভরপুর ট্যালেন্ট তাঁর পাখে রয়েছে কেবল সে গীত গাঁতি মিউজিক ভিডিওর মধ্যে সে সামনাকু আসিছেন কভর সং সে গাইছেন আ জনবাবু সরগশী গীতরে মধ্য সে গীত গাইছেন এবং নিজের স্বতন্ত্র পরিচয় মধ্যে সৃষ্টি করে পারছেন তবে কমলাকান্ত আউ ডেরি করবানি আমার সহ রূপালি যোড়ি সারিছেন রূপালি গুড মর্নিং কেমতি অছন্তি এবং আপনার বিশেষ করে সত্য সকালকু স্বাগত অতিথি হয়ে আপনার কেমতি অনুভব হচ্ছে থ্যাংক ইউ নমস্কার সমস্ত বহুত বহুত ধন্যবাদ মতো এত বড় সুযোগ দিয়ে এটি ডাকিবার বহুত ভাল লাগুছি এটি আসিকে রূপালি আপনার সহ আগুক বহুত কিছু কথা হওয়া তবে মু কিছু সময় পূর্ব আপনার সে যে মা গীতটি শুনুছিলি মতো বহুত ভাল লাগিছিল মু জানিছি যে দর্শক মানে শুনিথিবে শ্রোতা মানে শুনিথিও তাঁকু বি নিহাতি ভাল লাগিছে তো মু চাইবি যেহেতু আপন আম সহ অছন্তি বর্তমান সেই গীতটি আম দর্শক মানে পাই আরম্ভরু শুনি শুনাই দিওন্তু তারপরে আমি আপনার সহ আলোচনা করিবা আজ্ঞা আজ্ঞা নিশ্চয় সেই গীতটি মু মদার্স ডে রে গাইছিলি মো মাকো পাই তো সেটা মু গাইবি জীবন র যেতে ছড়ো ছাঁজে হাসি পারি করু মা তো বিনা এ জীবন আজি নহেলো আও কিছি মা জীবন রে যেতে ছড়ো ছাঁজে হাসি পারি করি মা মা
बहुत सुंदर थिला रूपाली मां को ऊपर गीत एवं बे सुंदर भाबे आपण गाउथले आमे गीत आपण जते बेले गाउथले आमे फील करथलु से इमोशन को काहे कि ना मां सब बेले सर्वाग्रे एवं मां को चिर नमस्य एवं मां को पाई आमे आजि दुनिया को आसी छंती एवं मां को प्रति सेति भल पाइबा मते आपण कर अछि तबे रूपाली आगोटे कथा होची आमे जति के जानि छु आपण विधिवत भाबे कोनोसी संगीत शिक्षा करनाती इते सुंदर गीत केमति गाई पर छंती एवं काहे कि आपण कर संगीत प्रति एते इंटरेस्ट आसिला आपण चाकरी छाडी देले मते ମୁଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସବୁବେଳେ ଛୋଟବେଳଠୁ ମୁଁ ସେ ମ୍ୟୁଜିକାଲ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟରେ ହିଁ ମୁଁ ବଢ଼ିଛି ମୁଁ ଗୀତ କେବେ ଶିଖିନି କି ଡ୍ୟାନ୍ସ କି ଆକ୍ଟିଂ କିଛି ବି ଶିଖିନି କିନ୍ତୁ ସେଇଟା ଗୋଟେ ମୋ ଭିତରେ ଏମିତି ଗୋଟେ ଜିନିଷ ମାନେ ଗୋଟେ ଚୁମ୍ବକ ଟାଣିଲା ଭଳିଆ ମୋ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ହେଇଗଲା ଯେହେତୁ ମୋ ବାପା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ କଳାକାର ତ ମୋତେ ଲାଗେ କି ଖାସ୍ ତାଙ୍କରି ପାଇଁ ମାନେ ସିଏ ଯେଉଁ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟ ମୋ ପାଇଁ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛନ୍ତି ସେଇ ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟକୁ ମୁଁ ନିଜେ ନିଜେ ସେ ଆଡ଼କୁ ଚାଲିଗଲି ତ ସେଇଟା ଡେଫିନେଟଲି ମୁଁ କହିପାରିବି ଓକେ ତେବେ ରୂପାଲି ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଆପଣ ଅନେକ କଭର ସଙ୍ଗ ଗାଇଛନ୍ତି ଆମେ ମୁଁ ଭାବୁଛି କମଳାକାନ୍ତ ଟିକେ କମ୍ କଥା ହେବା ଯେହେତୁ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଗୀତ ସେ ଗାଉଛନ୍ତି ନିହାତି ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ସୁଯୋଗ ହାତ ଛଡ଼ା କରିବାନି ବିଲକୁଲ କାହିଁକି ନା ରୂପାଲି ଆମ ପାଇଁ ଆମ ପାଖେ ମାତ୍ର ଅଧଘଣ୍ଟା ପାଇଁ ଅଛନ୍ତି ରୂପାଲି ଆଉ ଗୋଟେ ଗୀତ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବୁ ଆପଣ ଆରମ୍ଭ ତ ବେଶ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଥିଲା ମାଙ୍କ ଉପରେ ଗୀତ ଗାଇଲେ ଆଉ କିଛି ଗୀତ ଶୁଣିବାକୁ ଚାହିଁବୁ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ମୋର ଗୋଟେ ନୂଆ ଗୀତ କଭର ସଙ୍ଗ ତ ମୁଁ ଗାଇଛି ନୂଆ ଗୀତ ମୋର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଗୋଟେ ନୂଆ ଗୀତ ଗାଇଥିଲି ଯେଉଁଟାକି ଗୋଟେ ଭଜନ ଗୀତ ତ ସେଇଟାକୁ ନେଇକି ବହୁତ ମୋତେ ଆପ୍ରିସିଏସନ୍ ବି ମିଳିଛି ତ ମୁଁ ସେଇ ଗୀତଟା ଗାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବି ନିଶ୍ଚୟ ତୋର ଚକ ଚକ ଆଖି ଆଉ ଅଧା ଅଧା ହାତ ଏଟିକି ଠାକୁର ଆବସେଇବା ମିତ କୋଳରେ ମୁଁ ଝୁଲେଇ ଦେବି ସାଙ୍ଗରେ ମୁଁ ବୁଲେଇ ନେବି କୋଳରେ ମୁଁ ଝୁଲେଇ ଦେବି ସାଙ୍ଗରେ ମୁଁ ବୁଲେଇ ନେବି ରୋଷି କଲେ ତୁ ହଁ ରୋଷି କଲେ ତୁ ମୁଁ ଗାଇବି ବସି ଆଜନ ମାମୁ ସରଗ ଶଶି ମୋ କାନୁ ହାତରେ ପଡ଼ରେ ଖସି ଆଚନ ମାମୁ ସରଗ ଶଶି ମୋ କାନୁ ହାତରେ ପଡ଼ରେ ଖସି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଥିଲା ରୂପାଲି ତେବେ ଆପଣ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ କରିଥିଲେ ଚାକିରି ବି କରିଥିଲେ ତ ସେତେବେଳେ ଡିସିସନ୍ ନିହାତି ନେବା ତ ନିହାତି ଆପଣଙ୍କ ପରିବାର କଥା କୁହନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ବି କଷ୍ଟ ଥିବ ତାପରେ ଏବେ କ'ଣ ଭାବୁଛନ୍ତି ଯାହା ନିଷ୍ପତ୍ତି ଠିକ୍ ଥିଲା ଚାକିରି ଛାଡ଼ିଥିଲି ନିଶାକୁ ପେସା ଛାଡ଼ିକି ମୋର ଯାହା ନିଶା ଅଛି ଯାହା ଭଲ ପାଇବା ଯେଉଁ ଗାଇବା ପ୍ରତି ଅଛି ଏଇଟା ଚୁଜ୍ କରିକି ମୁଁ ଠିକ୍ କରିଛି ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ ଭାବୁଛନ୍ତି ନାଇଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେଇଟା ଗୋଟେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ମାନେ ସେଆଡ଼କୁ ପଳାଉଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ମାନେ ଅବଭିଅସ୍ଲି ଗୋଟେ ମଣିଷର ଗୋଟେ ପ୍ୟାସନ୍ ଗୋଟେ ଥାଏ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଫେସନ୍ ଗୋଟେ ଥାଏ ତ ମୋ ପାଇଁ ପ୍ୟାସନ୍ ଯେତିକି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ରଫେସନ୍ ବି ସେତିକି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କାହିଁକି ନା ୱିଦାଉଟ୍ ପ୍ୟାସନ୍ ଗୋଟେ ମଣିଷ କେବେ ବି ତାଆଡ଼ୁ ଖୁସି ହେଇକି ବଞ୍ଚିପାରିବନି ତା ଲାଇଫ୍ରେ ଆଉ ପ୍ରଫେସନ୍ ଗୋଟେ ଏମିତି ଜିନିଷ ଯେଉଁଟାକି ଆମେ ମାନେ ପେଟରେ ସେ ଦାନାଟା ନ ପଡ଼ିଲେ ଆମେ ବଞ୍ଚିବା କେମିତି ତ ମୁଁ ଭାବେ ସେଇଟା ଦୁଇଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଜିନିଷ ତ ସେଇଟା ମୁଁ କେବେ ବି କମ୍ପାରିଜନ୍ କରିବିନି ସେ ଦୁଇଟାକୁ ଦୁଇଟା ଯାକ ମୋ ପାଇଁ ପୁରା ଇକ୍ୱାଲ୍ ତେବେ ରୂପାଲି ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ମଧ୍ୟ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବୁ ଯେ ଘରେ କିଏ ପ୍ରଥମେ ସପୋର୍ଟ କରିନଥିଲେ କାହିଁକିନା ସବୁ ବାପା ମାଆ ଚାହାନ୍ତି ଯେ ଆମ ପିଲା ପାଠ ପଢ଼ନ୍ତୁ ଭଲ ଚାକିରିଟିଏ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ପରିବାର ନାଁ ଆଗକୁ ନିଅନ୍ତୁ କାହିଁକିନା ସ୍ଥିତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାହା ଯଦିଓ ଏବେ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ମିଳୁଛି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବିଶେଷ କରି ସଙ୍ଗୀତ ଜଗତରେ ବେଶ ରିଆଲିଟି ଶୋ ମଧ୍ୟ ଆସିଗଲାଣି ଆଗରୁ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ ଶୋ କରିବା ପାଇଁ ସେତିକି ସୁଯୋଗ ମିଳୁନଥିଲା କିନ୍ତୁ ରୂପାଲି ପରିବାରରେ ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କୁ ମନା କରୁଥିଲେ ଆପଣଙ୍କ ଜିଦ୍ ଆଗରେ ଶେଷରେ ବାପା ଆପଣଙ୍କୁ ସପୋର୍ଟ କଲେ ଫ୍ୟାମିଲି ବିଷୟରେ ଟିକେ କିଛି କୁହନ୍ତୁ ମୋର ଏମିତିଆ ଗୋଟେ ଫ୍ୟାମିଲି ମୁଁ ପାଇଛି ମୋ ଭାଗ୍ୟକୁ ମାନେ ମୋ ବାପା ମାଆ ଦୁଇ ଜଣ ମୋତେ ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତି ମୁଁ ଏମିତି ବି ଫ୍ୟାମିଲି ଦେଖିଛି ଯେଉଁଥିରେ କି ବାପା ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତି ମା କରନ୍ତିନି ମା କଲେ ବାପା କରନ୍ତିନି କିନ୍ତୁ ମୋ କେସ୍ରେ ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ ମୋତେ ବହୁତ ସପୋର୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଆଉ ଯଦି ବି ମୁଁ ଆଜି ଏଇ ଷ୍ଟେଜ୍ରେ ବସିଛି ଦେନ୍ ଆଇ ୱିଲ୍ ଟୋଟାଲି ଇଟ୍ସ ଅପ୍ ଟୁ ମାଇ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ ମାନେ ମୋ ବାପା ମାଆଙ୍କ ପାଇଁ ହିଁ ମୁଁ ଏଠି ବସିଛି ତ ସେଇଟା ମୁଁ କହିବି ଯେ ବାପା ମାଆଙ୍କୁ ବୁଝିବା ଦରକାର ମାନେ ପିଲାଙ୍କର ମାନେ ସେମାନେ କ'ଣ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେଇଟା ବୁଝିବା ଦରକାର ନିହାତି ତାଙ୍କ ଲାଇଫ୍ରେ ସେମାନେ କ'ଣ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଯଦି ସେମାନେ ସେଇ ୱେରେ ଭଲ କରିପାରୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ନିହାତି ତାଙ୍କୁ ସପୋର୍ଟ କରିବା ଦରକାର ଆଉ ବାପା ମାଆଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିକି ମୋତେ ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ବାକି ଫ୍ୟାମିଲି ବି ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତି ଏମିତି ନାହିଁ ଯେ କରନ୍ତିନି ବହୁତ କରନ୍ତି ଓକେ ରୂପାଲି
ଯେହେତୁ ଆପଣ ସଙ୍ଗୀତ ଆପଣଙ୍କର ନିଶା ଏବଂ ଆପଣ ଚାକିରି ଛାଡ଼ିଦେଲେ, ଆପଣ ଯଦି ଉଭୟକୁ ପ୍ରାୟୋରିଟି ଦେଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ସଙ୍ଗୀତ ଜଗତରେ ବେଶ ନାଁ ମଧ୍ୟ କଲେଣି, ରୂପାଲି ସଙ୍ଗୀତ ଜଗତରେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରିୟ କିଏ, କାହାକୁ ଆପଣ ଅନୁସରଣ କରନ୍ତି, କାହାଙ୍କ ଗୀତ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରେରଣା ଦିଏ, ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଆପଣ କାହାକୁ ପସନ୍ଦ କରନ୍ତି ଆମର ଓଡ଼ିଆରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଆମ ଅଲିଉଡ଼୍ ଜଗତରେ? ସେମିତି ତ ମାନେ ଏମିତି ପର୍ଟିକୁଲାର କେହି ନାହାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ମାନେ ମୁଁ କହିପାରିବି ଯେ ମୁଁ ଛୋଟବେଳୁ ମୋ ବାପାଙ୍କୁ ହିଁ ଦେଖି ଆସିଛି। ଇଭେନ୍ ମୋ ବାପା ଯେତେବେଳେ ଯାଆନ୍ତି ଷ୍ଟେଜ୍ ଶୋ କରିବା ପାଇଁ, ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଯାଆନ୍ତି, ମୁଁ ଛୋଟଟେ ଥାଏ, ମୋତେ ସେ ନେଇକି ଯାଆନ୍ତି, ସେ ଷ୍ଟେଜ୍ ପରଫର୍ମାନ୍ସ କରନ୍ତି। ଆଉ ମାନେ ମୋତେ ଲାଗେ କି ମୁଁ ସେଇଠୁ ତାଙ୍କଠୁ ହିଁ ବହୁତ ପ୍ରେରଣା ମୁଁ ପାଇଛି, ଆଉ ସେଇଠୁ ହିଁ ମୁଁ ନିଜକୁ ଆପ୍ରିସିଏଟ୍ କରିକି ମୁଁ ଆଗକୁ ମାଡ଼ି ଚାଲିଛି। ଆଉ କହିବାକୁ ଗଲେ ଅଲିଉଡ଼୍ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିରେ ବହୁତ ହିଁ ଭଲ ଭଲ ଅଛନ୍ତି ସବୁ ସିଙ୍ଗର୍, ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଡାଇରେକ୍ଟର, ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ସମସ୍ତ ହିଁ ଫେଭରେଟ୍, କାହିଁକିନା ଇନ୍ ପର୍ସନାଲ୍ ବି ମୁଁ ତାଙ୍କ ସହିତ ମିଶିଛି। ତ ସେମିତି ମୁଁ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି କାହା ନାଁ କହିପାରିବିନି, କାହିଁକିନା ମୋତେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗନ୍ତି। ଓକେ, ନିହାତି ସମସ୍ତେ ଭଲ ଲାଗନ୍ତି, ଏବଂ ପର୍ସନାଲି ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଦେଖା ମଧ୍ୟ ହୋଇଛନ୍ତି, ଏବଂ ସ୍ୱାଭାବିକ ମଧ୍ୟ ଯେହେତୁ ଆପଣ ଏଇ ଜଗତରେ ପାଦ ଥାପି ସାରିଲେଣି ଏବଂ ବେଶ୍ ପରିଚିତ ମଧ୍ୟ ହୋଇସାରିଲେଣି। ତେବେ ରୂପାଲି, ଆଗକୁ ଆହୁରି ଢେର ସାରା କଥା ହେବା, ଏବଂ ଆଉ କିଛି ଗୀତ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଆପଣଙ୍କଠାରୁ ଶୁଣିବା, ବା ଦର୍ଶକ ମଧ୍ୟ ଅପେକ୍ଷା କରିଛନ୍ତି। ଆପଣ ଗଳାକୁ ଆଉ ଟିକେ ରେଡି କରି ରଖିଥାନ୍ତୁ, ଆମେ ବ୍ରେକ୍ ନେଇଯାଉଛୁ। ବ୍ରେକ୍ ପରେ ପୁଣି ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ସତେଜ ସକାଳକୁ, ଏବଂ ଆମ ସହିତ ରୂପାଲି ପାଣିଗ୍ରାହୀ ରହିଛନ୍ତି, କଣ୍ଠଶିଳ୍ପୀ ରହିଛନ୍ତି ଆମ ସହିତ। ରୂପାଲି, ଆମେ ଗୀତ କଥା କହୁଥିଲେ, ଆପଣ ଅଭିନୟ ବି କରନ୍ତି, ତ ଅଭିନୟ କେମିତି କ'ଣ ଆସିଲା ଆପଣଙ୍କ ମନକୁ? ନା ଯେହେତୁ ଆପଣ କଭର୍ ସଙ୍ଗ୍ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଗୀତ ନିଜର ବି ରହିଛି, ତ ସେଉଠୁ ହିଁ ଆସିଲା ଯେ ଅଭିନୟ ବି ମୋତେ କରିବାର ଅଛି? ନା ଏ ଯେଉଁ ଏ ପ୍ରେରଣାଟା କିଏ ନିଜେ ନିଜେ କଲେ, ନା କିଏ କହିଲେ, ନା ଆପଣ ଆକ୍ଟିଂ ବି କରନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଭିଡ଼ିଓରେ? ନାଇଁ, ମୁଁ ଆକ୍ଟିଂ ପାଇଁ ବି ବହୁତ, ମୋତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗେ ଆକ୍ଟିଂ ପାଇଁ, ଡ୍ୟାନ୍ସ ବି ଭଲ ଲାଗେ। ତ ଆକ୍ଟିଂ ପାଇଁ କ'ଣ ହେଲା, ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଇନ୍ଦୋରରେ ଥିଲି, ଜବ୍ କରୁଥିଲି, ସେତେବେଳେ ନୂଆ ନୂଆ ଟିକ୍ଟକ୍ ବାହାରିଥିଲା, ତ ସେଇଠୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ଦୁଇଟା ଟିକ୍ଟକ୍ କରିକି ମୁଁ ମୋ ମାଆଙ୍କୁ ହିଁ ସେୟାର କରିଥିଲି, ମା ଦେଖ ଏମିତି ଏମିତି। ତ ମାଆଙ୍କୁ ଲାଗିଲା କି ହଁ, ମୋର ମାନେ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଅଛି, ଆଉ ଆକ୍ଟିଂ ମୁଁ କରିପାରିବି। ତ ସେଇଠୁ ସମରେଶ ରାଉତରାୟଙ୍କ ସହିତ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଲେ, ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟରେ ଗୋଟେ ଦରକାର ଥିଲା, ଗୋଟେ ଲିଡ୍ ଦରକାର ଥିଲା, ଲିଡ୍ ରୋଲ୍ ଦରକାର ଥିଲା। ତ ମୋର ଜଣେ ଅଛନ୍ତି ଭାଇ, ଶୁଭମ ଭାଇ, ସିଏ ହିଁ ମୋତେ ନେଇକି ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ କରିଥିଲେ। ତ ସେଇଠି ତାଙ୍କ ପାଖରେ ମୁଁ ଅଡିସନ୍ ଦେଲି, ମାନେ ସେ ଚୁଜ୍ କଲେ କି ୱେଦର ଆଇ ଆମ୍ କ୍ୟାପେବଲ୍ ଅଫ୍ ଡୁଇଂ ଦ୍ୟାଟ୍ ଲିଡ୍ ଅର୍ ନଟ୍। ତ ତାପରେ ସେଇଠି ଦେଖିଲା ପରେ ମୋତେ ସିଏ ଚୁଜ୍ କଲେ, ତ ତାପରେ ସେଇଠୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଭିଡ଼ିଓ କଲି ମରିଚିକା ବୋଲି, ତ ସେଇଠୁ ମୋର ଆକ୍ଟିଂ କ୍ୟାରିୟର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା। ଆପଣ ସେ ମରିଚିକା କଥା କହୁଛନ୍ତି, ତେବେ ସେଇ ଗୀତଟି ହେଇଯାଉ ଆମ ଦର୍ଶକମାନଙ୍କ ପାଇଁ, କାରଣ ଆପଣ ସେଥିରେ ଅଭିନୟ ବି କରିଛନ୍ତି, ଗୀତ ବି ଗାଇଛନ୍ତି, ତ ସେ ଗୀତଟି ଆମ ଦର୍ଶକମାନଙ୍କ ପାଇଁ? ନାଇଁ ନାଇଁ, ସେଇଟା ସେ ଗୀତଟା ମୁଁ ଗାଇନି, ସେଇଟା ଆପଣ କେବଳ ଅଭିନୟ କରିଥିଲେ ସେଥିରେ? ଆଣ୍ଟି ଗାଇଛନ୍ତି। ଆଚ୍ଛା, ଆପଣ ଗୀତ ଗୀତଟି ମନେ ଅଛି, ଗୀତଟି ମନେ ଅଛି? ଠିକ୍ ଅଛି, ଠିକ୍। ଆପଣ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କଭର୍ ସଙ୍ଗ୍ ଗାଇଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର, ତା ଭିତରୁ ଯୋଉଟା ଆପଣଙ୍କର ପସନ୍ଦ ଆମ ଦର୍ଶକ ପାଇଁ ସେଟା ଗାଇ ଦିଅନ୍ତୁ। ମୁଁ ଗୋଟେ ଓଡ଼ିଆ ଗୀତ ଗାଉଛି ଯୋଉଟା କି ବାବୁଶାନ ଗାଇଛନ୍ତି, ଆଉ ଗୁଡ୍ଲି ଅଙ୍କଲ ସେଟା ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଡାଇରେକ୍ଟ କରିଛନ୍ତି। ମିଠା ମିଠା ଛୁଆରେ ଝରେ ମୋତେ ଚୁନା ଚୁନା, ଭେଜେ ଯାଏ ମନ ମୋର, ଆଖି ହୁଏ ଆନମନା, ଇଚ୍ଛା ପୁଣି ଏଇ ସ୍ମୃତି ରଖିବି ମୁଁ ସାଇତି, ଯେହି ଯିବି କିଛି ଦିନ ଆଉ କିଛି ରାତି, ସ୍ୱପ୍ନ କାଳେ ଭାଙ୍ଗି ଯିବ ଲାଗେ ଭାରି ଭୟ, ତୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଚାଲରେ ସମୟ, ତୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଚାଲରେ ସମୟ, ତୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଚାଲରେ ସମୟ, ତୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଚାଲରେ ସମୟ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଥିଲା, ବାବୁସାନୀ ଗୀତ ଗାଇଛନ୍ତି ଆମେ ଦେଖିଛନ୍ତି, ଏବଂ ତପୁ ମିଶ୍ର ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ସହିତ ଚକୋଲେଟ୍ ଫିଲ୍ମର ଗୀତଟି ବହୁତ ହୋଇଥିଲା, ଏବଂ ବେଶ ସୁନ୍ଦର ମଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲା। ତେବେ ରୂପାଲି, ଆଉ ଗୋଟେ କଥା, ଯେ ଆପଣ ଜବ୍ କରୁଥିଲେ,
विशेषकर एबे इच्छा अच्छी आउ थरे पुनी से ये को फेरबी पुनी थरे जॉब करबी एवं एमते किछ इच्छा छ जेतु आपण वर्तमान संगीत जगत को आसी गलेनी एवं बेस नाम मध्य कलेडी इच्छा आउ थरे होछि कि पुनी थरे जॉब करबी तासो तो गीत मध्य गाइबी एबे तो मु इंजीनियरिंग चाली छि मोर एटा फोर्थ इयर मु संबलपुर रे इंजीनियरिंग करू छि आउ तो मैंने कैंपस पे मु ट्राए भी करछे तो ऑब्वियसली मु मो पैशन को गोटे साइड रे रखी भी आ प्रोफेशन को निहाती गोटे साइड रे रखी कि मु आगु को चली भी आपन मान को आशीर्वाद थिले मु सेथरे भी ना करबी हमर आशीर्वाद अछि एवं दर्शकंकर आशीर्वाद मध्ये निश्चय रहै छै आपन एते सुंदर गीत गाउ छथि एवं सबटु बड़ कथा होछि आपन को क्षेत्र रे आमे जहां देखिलु जे परिवार प्रथम रु विरोध करथिले काहेकि ना को बापा मा चाहंती नै जे ए जगत रे काहेकि ना स्थिति वर्तमान जहां पोथुए जोटे संगीत जगत को निज पेशा भाव में नवा एवं रोजी रुटी करवा एथर इनकम सबकि बालांसींग चल एक एक्सपेक्ट भी करा न पारे कहीं स्थिति जहाँ बर्तमान समय जब आप देखिए तेरे रूपाली आपड़ अनेक गुड़े कभर संग गई हिंदी गीत आप गई कभर संग भितर आउ गोटे गीत आपर शुणा चाहिए कहीं आम पाखे समय बहुत कम अच्छी आम चाहूँ गीत आपंठू ढेर सारा शुणापी ठीक अच्छे मु गोटे हिंदी बंजारा गीत अच्छी तार कवर गाई थी मु तो सेड़ा मु गाया किसे शायर की गजल जो देरों को सुकून के पल कोई मुझको यूं मिला है जैसे बंजारे को खाए नए मौसम के शहर या सर्द में दोपहर कोई मुझको यूं मिला है जैसे बंजारे को खाए इटा गोटे गाई थी मु बहुत सुंदर था रूपाली तेज आपत बर्तमान आपड़ फोर्थ इयर करें रही से आपण गीत को लेकिन केमती कौन रिएक्शन दिखती आपको सपोर्ट करती ना जिते बड़े आपण को भी गायापी मुझे सब कंठशिल्पी मान क्षेत्र घटे जे जेहेतु सांग जड़े कंठशिल्पी तो जहाँ फरमाइज थी से कहीदी तो आपण क्षेत्र में सेमती किसी रही अनुभूति रही आप कहते ये गीतटा टे गईदेलु हाँ हाँ निहाते समझी मोर बहुत सांग अच्छा से मैंने मुझे गायले से मैंने कहते ना रूपाली तू ये गीतटा गा यहाँ तो वॉइस को बहुत सुट कर बहुत सांग एमती भी अच्छा कह तू गीत गा ना तू एक्टिंग कर तोर एक्सप्रेशन बहुत भल तो तू एक्टिंग कर तो एमती बहुत अच्छा मैंने निज निजर मत आईडिया दिखते कि तू एमती कर एमती कले भल हम कि मैंने बहुत भल से एप्रिसीएट करती से रूपाली आगो को किसी प्लानिंग करते वर्तमान जेहेतु आउ कि समय पूर्व कोविड टाइम भी चलता तो किसी प्लानिंग तो करेंगे जो आगे किसी भजन बा निजर किसी नुआ गीत नहीं कि आप दर्शक मान सहित सेयार करेंगे आज्ञा आज्ञा नुआ गीत भी आसुची आउ मोर गोटे नेक्स्ट प्रोजेक्ट गोटे एक्टिंग रो गोटे प्रोजेक्ट भी आसुची जोटा कि के डी सिपुन भाई डायरेक्ट कर तो सेटा कोविड पे रही था सेटा बोधे एबे कंटिन्यू हम तो सेटा मुझे ना एक्सप्लोर कर पारिबिनी से मना कर तो गीत रे जहाँ बापा मत दान करेंगे सही जी कहीं आम घर स्टूडियो तो बापा चाहिए मुझे आगे जी आ माने पूरा आटमोस्फियर संगीतमय एवं पूरा फैमिली सपोर्ट मत अच्छी तेरे रूपाली मु तो भाबुची बेसी कथा हेनी बिकज आप गीत ही शुणा को चाहूँ आम सका जेहतु सका समस्ते उठिके आ जो दर्शक देखु थे फ्रेश होगा चाहते आम कम गपिबा गीत टे अधिका शुणा आम दर्शक को आप थकी जाऊना तो गीत गायक नहीं नहीं केबे भी नहीं ओके तबे रूपाली आपण म्यूजिक वीडियो रे मध्ये अभिनय करछन्ते आमे मध्ये विजुअली देखु प्रभुपादंक सहित आपण अछन्ति समरेश को सहित मध्ये आपण अछन्ति तबे से टाइम रो एक्सपीरियंस केमती कोन थिला जेतले म्यूजिक वीडियो रे अभिनय करबा को पड़े किछ रिहर्सल करबा को पड़े ना एमती डायरेक्ट जेतो आपणकर अभिनय मध्ये अभिनय जगत रे आसी आपे मध्ये आपणकर बेस इंटरेस्ट थिला आगरु
ନାଇଁ ମୋତେ କେବେ ରିହର୍ସଲ୍ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିନି, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଯାଏ ସୁଟିଂ ସେଟ୍ରେ ମୁଁ ଯାଏ ସେତେବେଳେ ବି ସମସ୍ତେ ମାନେ କୁହନ୍ତି କି ତୁ ଥରକରେ କେମିତି ଏମିତି, ତୁ ତ ଶିଖିନୁ ଆକ୍ଟିଂ ଶିଖିନୁ କିଛି କରିନୁ, ଆଉ ତୁ ଥରକରେ କେମିତି ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଦେଇଦେଉଛୁ। ମୁଁ କହିଲି ସେଇଟା ମୋର ବାହାରି ଯାଉଛି, ସେଇଟା ମୁଁ ମାନେ ସେଇଟା ମୋତେ ଭଗବାନ ସେତିକି ଦେଇଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ମୋତେ ସିନ୍ଟା ଖାଲି କହିଦିଅନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆପେ ଆପେ ମୋର ବାହାରିଯିବ। ତ ପ୍ରଭୁ ସହିତ ମୋର ବହୁତ ଭଲ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଅଛି, ଆଉ ସିଏ ମୋତେ ଗୀତ ଗାଇବା ପାଇଁ ବି ବହୁତ ଏନକରେଜ୍ କରେ, ମୋତେ କୁହେ କି ନାଇଁ ଦିଦି ତମେ ଗାଅ, ତମର ବହୁତ ଭଲ ଭଏସ୍ ଅଛି, ତମେ ଗାଇଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହବ, ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କର। ଆଉ ସେ ମୋତେ ବହୁତ ଲିଡ୍ କରିଛି, ଆଉ ପ୍ରଭୁ ତ ମୋର ଛୋଟ ଭାଇ ଭଳିଆ। ଆଉ ସମରେଶ ସାର୍ଙ୍କ ସହିତ ମୋର ବହୁତ ହି ଭଲ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ, ମୁଁ ବହୁତ କିଛି ଶିଖିଛି ତାଙ୍କ ପାଖରୁ, ଆଉ ସେ ଖାଲି ଗୋଟେ ଭଲ ଆକ୍ଟର ନୁହେଁ, ବହୁତ ଭଲ ମଣିଷ ବି। ତ ତାଙ୍କ ପାଖରୁ ବି ମୁଁ ବହୁତ କିଛି ଶିଖିକି ଆସିଛି, ଆଉ ବହୁତ ଭଲ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ବି ରହିଛି ସେମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ। ନିହାତି ଆପଣଙ୍କର ଡେଡିକେସନ୍ ସେତିକି ରହିଛି, ଗୋଟେ ସର୍ଟରେ ଆପଣ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିଦେଉଛନ୍ତି, ଏବଂ ଗୀତ ମଧ୍ୟ ଆପଣ ଶିଖିନାହାନ୍ତି ସେତିକି। ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ବିଧିବଦ୍ଧ ଭାବେ ଆପଣ ଗୀତ ଶିଖିନାହାନ୍ତି, ତଥାପି ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଗୀତ ଗାଉଛନ୍ତି। ରୂପାଲି ଆଉ ଗୋଟେ ଗୀତ ପ୍ରତି ଆପଣଙ୍କ ମୋର ଶୁଣିବାକୁ ଚାହିଁବୁ, କଭର ସଙ୍ଗ ଗାଇଛନ୍ତି, କଭର ସଙ୍ଗ ଏମିତି କିଛି ସଙ୍ଗ ଯେଉଁଟାକି କି ଆପଣ ତାକୁ ଡିଫରେଣ୍ଟ ୱେରେ ନିଅନ୍ତି, ନିଜେ କିଛି ଗୋଟେ ସ୍ୱରକୁ ଅନ୍ୟ ଅନ୍ୟ ଷ୍ଟାଇଲରେ ଗୀତ ଗାଆନ୍ତି, ନିଜସ୍ୱ ଷ୍ଟାଇଲରେ ଗୀତ ଗାଆନ୍ତି, ଆଉ କିଛି କଭର ସଙ୍ଗ ଗାଇବାକୁ ଚାହିଁବେ କି? ଆଜ୍ଞା, ମୁଁ ଗାଇଛି ଗୋଟେ ୱେଷ୍ଟର୍ନ ଟାଇପ୍ର ଗୀତ, ସେଇଟା ମୁଁ ସେଇଟା ଡିଚି ଭାଇ ବଜେଇଥିଲେ ଗିଟାର, ଯିଏକି ଓଡ଼ିଶାରେ ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କୁ ଜାଣିଛନ୍ତି। ତ ସେଇ ଗୀତଟା ଆମେ କରିଥିଲୁ, ସିଏ ଆମ ଘରକୁ ଆସିଥିଲେ, ତ ସେ ଏମିତି ବସୁ ବସୁ କହିଥିଲେ କି କୁନମୁନ ତମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଗୀତ କରିବା, ମୁଁ କହିଲି ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସିଏ ବସିକି ସେଇଠି ଗୋଟେ ଏମିତି ଟ୍ରାକ୍ କରିଦେଲେ, ଆଉ ମୁଁ ସେଇଟା ଗାଇଲି, ତ ସେଇ ଗୀତଟା ମୁଁ ଗାଇଲି। ନିଶ୍ଚୟ दिल को तुमसे प्यार हुआ, पहली बार हुआ तुमसे प्यार हुआ, मैं भी आशिक यार हुआ, पहली बार हुआ तुमसे प्यार हुआ, छाई है बेताबी मेरी जान, कहूँ मैं क्या करूँ, छाई है बेताबी मेरे जा, कहूँ मैं क्या करूँ। ତେବେ ରୂପାଲି ଆପଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେତିକି ଯେତିକି ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଅଭିନୟ କରନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଗୀତ ଗାଇଛନ୍ତି, ତା ଭିତରୁ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁଟା ସବୁଠୁ ଫେଭରେଟ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ବେଶୀ ସନ୍ତୁଷ୍ଟି ଦେଇଛି କି ହଁ ମୋର ଯାହା ଇଚ୍ଛା ଥିଲା କମ୍ ସେ କମ୍ ତା ପୂରଣ ହେଇଚାଲୁଛି? କାହିଁକିନା ମଣିଷଙ୍କର ପ୍ରତିଟି ମଣିଷର ଇଚ୍ଛା ଥାଏ ଯେ ସେ ଡେର ଆଗକୁ ଯାଉ, ଏବଂ କୁହାଯାଏ ଏକ୍ସପେକ୍ଟେସନ୍ ଅନଲିମିଟେଡ଼, ସେମିତି କିଛି ଗୋଟେ ସୀମା ନଥାଏ, ଗୋଟେ ପରିସର ମଧ୍ୟରେ ନଥାଏ, ବେଶ୍ ଆଗକୁ ଯିବା ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ଥାଏ। ଆପଣ ମଧ୍ୟ ଧୀରେ ଧୀରେ ଆଗକୁ ବଢ଼ୁଛନ୍ତି, ବହୁତ ଲମ୍ବା କ୍ୟାରିୟର ଆପଣଙ୍କର ରହିଛି, କେଉଁଠି ଆପଣଙ୍କୁ ବେଶୀ ଆତ୍ମସନ୍ତୁଷ୍ଟି ଦେଇଛି, କେଉଁ ଗୀତ କିମ୍ବା ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣଙ୍କର ନିଜସ୍ୱ ପସନ୍ଦ ଯେ ଏଇ ଗୀତ ହଁ ମୋତେ ନିଜକୁ ସେଲ୍ଫ ସାଟିସ୍ଫାକ୍ସନ୍ ମିଳୁଛି ଏଥିରେ? ସେମିତି ତ ମୁଁ ଗାଇଛି, ମାନେ ମୋ ହିସାବରେ ସାଟିସ୍ଫାକ୍ସନ୍ କେବେ ବି ମଣିଷକୁ ହୁଏନି, ତ ସେ ହିସାବରେ ମୋତେ ବି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କିଛି ସାଟିସ୍ଫାକ୍ସନ୍ ମିଳିନି ମୋର ପରଫର୍ମାନ୍ସରୁ। କିନ୍ତୁ ମୋର ଯେଉଁ ଲାଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଭଜନଟା ମୁଁ ଗାଇଥିଲି, ସେଇଥିରେ ମୁଁ ଆକ୍ଟିଂ ବି କରିଥିଲି ଆଉ ଗାଇ ବି ଥିଲି, ତ ମୋତେ ଲାଗେ କି ଆଜି ଯାଏ ଟିଲ୍ ମୁଁ ଯେତେ ବି ଗାଇଛି କି ଆକ୍ଟିଂ କରିଛି, ସେଇଟା ହିଁ ମୋର ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ମୋତେ ଲାଗେ। ଓକେ, ନିହାତି ଭାବରେ ରୂପାଲି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ଆପଣ ଆପଣ ଆଜି ଆମ ସତେଜ ସକାଳର ଅତିଥି ହେଲେ, ଏବଂ ଆଶା କରୁଛି ଯେଉଁ ଦର୍ଶକ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖୁଥିଲେ ଆମକୁ ଦେଖୁଥିଲେ ସେମାନେ ନିହାତି ଏଣ୍ଟରଟେନ୍ ହେଇଥିବେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସକାଳ ଆହୁରି ସତେଜ ହେଇଥିବ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ରୂପାଲି ଆପଣ ଆସିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏମିତିରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଛାଡ଼ୁନୁ, ଆଉ ଗୋଟେ ଗୀତ ସହିତ ଆମେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ୱାଇଣ୍ଡ ଅପ୍ କରିବୁ, ସେଥିପାଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ, ଆଉ ଗୋଟେ ଗୀତ ସହିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସାରିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ପୁରୁଣା ଗୀତ, 90s ଗୀତ, ଯୋଉଟାକି ମୋ ବାପାଙ୍କୁ ବହୁତ ପସନ୍ଦ, ତ ସେଇଟା ମୁଁ ଗାଇଦେବି। ଚୋରି ଚୋରି ଜବ ନଜରେ ମିଲି, ଚୋରି ଚୋରି ଏ ଦିଲ ନେ କହା, ଚୋରି ଚୋରି ଏ ନଜରେ ମିଲି, ଚୋରି ମେ ଭି ହୈ ମଜା, ଚୋରି ଚୋରି ଏ ନଜରେ ମିଲି, ଚୋରି ଚୋରି ଫିର ନନି ଦେ